अस्सलाम वालेकुम, मैं पीस बी अपॉन यू आर वॉचिंग देवनार डायरीज़ और मैं एक नए वीडियो के साथ आपके सामने हाजिर हूँ। उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे, बखैर होंगे। हर बार की तरह इस बार भी बहुत ही बेहतरीन चीज़ लेकर के आया हूँ माशाल्लाह से। हैदराबादी बच्चे हैं, जोड़ी है। वीडियो पूरी एंड तक देखिएगा, इंशाल्लाह आगे डिटेल्स बताऊँगा। ये अवेलेबल है हैंडसम गोट फार्म, जूनागढ़, गुजरात। आरिफ भाई का नंबर 8128017017 मैंने वीडियो डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है। अगर आप इंटरेस्टेड है, इस वीडियो के टाइटल में एक नंबर दिया गया है, तो जब भी आप आरिफ भाई को कांटेक्ट करें वो नंबर ज़रूर मेंशन कीजिएगा। जैसा कि आप वीडियो में देख रहे हैं, क्वालिटी तो बताने की ज़रूरत नहीं। अगर जो भाई ऑलरेडी डील करते हैं लाइव स्टॉक में और जो जानते हैं बकरों की क्वालिटी, माशाल्लाह से दोनों 3-3 महीने के बच्चे हैं। एक मेल है, एक फ़ीमेल है। वाइट आइज़ में हैदराबादी नस्ल के और फुल गुलाबी, जैसा कि आप वीडियो में देख रहे हैं। बहुत ही बेहतरीन चीज़। अभी से इनकी जो दोनों की कान की लेंथ है वो 14 इंचेस ईच, तो माशाल्लाह से 3 महीने में 14 इंच, जिसके लिए हैदराबादी नस्ल जानी जाती है उनके कान की लेंथ के लिए। तो 3 ही महीने के बच्चे और 14 इंच माशाल्लाह कान की लेंथ है। फुल गुलाबी है, वाइट आइज़ में है। एक्सट्रीम क्वालिटी में हैदराबादी जिस तरह से होते हैं उस तरह की ये चीज़ है। जो भी भाई इंटरेस्टेड है, जल्द से जल्द कांटेक्ट कीजिए आरिफ भाई को। बहुत ही बेहतरीन चीज़। और इसकी डिटेल्स के लिए और ट्रांसपोर्टेशन डिटेल्स के लिए कांटेक्ट कीजिए आरिफ भाई को। इसके अलावा अगर आपको अपने बकरों की वीडियोस मेरे चैनल पे अपलोड करानी है तो आप मुझे व्हाट्सएप के थ्रू कांटेक्ट कर सकते हैं। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मेरा नंबर अवेलेबल है। बताइए आपको वीडियो कैसा लगा, आपको बकरे कैसा लगे। माशाल्लाह जोड़ी हैदराबादी नस्ल में, फुल गुलाबी, वाइट आइज़ में, 14 इंच कान की लेंथ। बहुत ही बेहतरीन चीज़। जल्द से जल्द कांटेक्ट कीजिए आरिफ भाई को। आपका फीडबैक दीजिए, कमेंट कीजिए, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में शेयर कीजिए और मोस्ट इम्पॉर्टेंटली चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन दबाइए ताकि आपको इस तरह के वीडियोज़ की नोटिफिकेशन मिलते रहे और मैं इसी तरह से आपके लिए एक से एक बेहतरीन चीज़ लाता रहूँ, आपका शौक़ पूरा करता रहूँ। तो आज के लिए बस इतना ही। अंटिल देन पीस। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।